दोस्तों दिस इज रमी राइडर फ्रॉम एनसीआर मोटरसाइकिल। दोस्तों आज की जो वीडियो ये आपके बहुत इंतजार के बाद आई है। दोस्तों आपने 3 से 4 महीने इस वीडियो का इंतजार करा है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ चंडीगढ़ वाली बुलेट की, जो रजिस्ट्रेशन का आपने पहला पार्ट देखा, दूसरा पार्ट देखा, उसमें इंजन कंप्लीट हुआ। थर्ड पार्ट ब्लॉग बोले भाई जल्दी डालो जल्दी डालो। दोस्तों थर्ड पार्ट आ गया है। बिना देरी करे वीडियो स्टार्ट करूँ। इसको पूरी बाइक को मैं फास्ट फॉरवर्ड में कंप्लीट कर रहा हूँ। एंड में ट्विन पापा करेंगे, देखते हैं क्या होता है, कैसे साउंड निकलती है, कुछ नहीं पता। वीडियो का एंड जरूर देखना, एंड का पूरी वीडियो जरूर देखना। फास्ट फॉरवर्ड में मगर मजा आने वाला है। चलिए बिना देरी स्टार्ट करते हैं वीडियो, उसके बाद एंड में आपको दूंगा इसकी डिटेल। तो देख सकते हैं पूरा इंजन कंप्लीट है। चेसिस हमारी ये रही, नट बोल्ट वगैरह ये रहे, सारा सामान कंप्लीट है। अब फिट करते हैं इसको। बहुत बढ़िया मज़ा आने वाला है इसको देख के। चलिए इसका काम स्टार्ट करते हैं।
साउंड सुन ही लिया दोस्तों आपने। पानी छोड़ ही दिया इसने। एक हाथ ऐसे रखिए, ये देखिए हाथ गीला हो गया। एक बार और निकाले वो, ये देखिए दोस्तों हाथ गीला हो गया पूरा, ये देखिए। तो उसने ही पानी छोड़ दिया सेंसर ने। जी पापा इसको कह रहे हैं कि ट्यूबों में कैप लगे, हर एक चीज़ होनी चाहिए परफेक्ट। पापा चेक करते हैं पूरी भाई क्या क्या करा है, क्या क्या नहीं करा। सारी लाइटें सब चेक कर रहे हैं, कुछ कमी तो नहीं है। हेडलाइट और हाँ हॉर्न हमने इसमें क्लासिक के लगाएं विद रिले। देखा दोस्तों हमने बाइक पूरी कंप्लीट हो चुकी है। मज़ा आया बाइक को देख के, मतलब आप तो स्क्रीन पे देख के मज़ा आ रहा होगा, मगर जो लाइव देखने में दिल को सुकून मिला है दोस्तों, मज़ा ही आ गया। बाइक को साउंड इतनी प्यारी है, कोई कटर पटर कुछ नहीं, इंजन इतना प्यारा बना है इस बाइक का, तबीयत खुश हो गई। अब ये वीडियो का पार्ट यहीं ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम दिखाएंगे आपको बाहर चलाते हुए राइडिंग, इसका पूरा सिनेमेटिक शॉट और कैसे बाइक का व्यू है, चलने में कैसी है, सब पता चलेगा इसके अगले पार्ट में। और कई लोगों ने बोला भाई अपडेट कमेंट कर रहे थे भाई आपकी बाइक अभी तक कंप्लीट नहीं। दोस्तों आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करा है, जिन्होंने कमेंट करा है ना कि भाई आपने कोई अपडेट नहीं दी, वो लोगों ने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करा है, क्योंकि इंस्टाग्राम पे मैं लाइव आके कई बार मैं उसकी अपडेट दे चुका हूँ, कौन सी बाइक कैसी है। यामा के बारे में जानना है तो भी आप इंस्टाग्राम पे आइए, क्योंकि उसमें मैं लाइव आता हूँ, वहाँ पे आपको पता चलेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। NCR_motorcycles करेंगे तो आपको मिल जाएगा बहुत ईजिली। तो उम्मीद करता हूँ आपको बाइक पसंद आई होगी। बस तो दोस्तों अगली वीडियो का इंतजार करिए, बहुत मज़ा आएगा बाहर के देख के, क्योंकि अभी पापा को भी चलानी है, मुझे भी चलानी है, और उसका टोटली आपको रिव्यू बताऊंगा, कितना खर्चा हुआ है वो सब आपको बताऊंगा अगली वीडियो में। अभी बाइक जाएगी वॉशिंग पे, वॉशिंग के बाद पॉलिश वगैरह होगी, उसके बाद बाहर निकाल देंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो बस इतना ही, इंतजार के मेरे वीडियोज़ का, मिलते हैं बहुत जल्दी नई वीडियोज़ के साथ। जब तक बी सेफ, राइड सेफ, ड्राइव सेफ। स्टार्ट। 3 दिन कहते हैं ना, 3 बूंद जिंदगी के, 3 दिन व्यू के, 2 बूंद होती हैं तो कहते हैं ना 3 बूंद। मतलब यार ये कट्टी कर दो, ये वाला लाइन डालनी नहीं है, खत्म हो गया। जो छत्तीसगढ़ वाली बुलेट का चला था ना इंतजार, यार चंडीगढ़ वाली है ये। 3 दिन के अंदर देख यार, उंगली 2 दिखा रहा हूँ, बोल 3 रहा हूँ। आपको दूंगा इसकी डिटेल। आ जाओ यार भाई, उधर से चलाते यार। तो दोस्तों अगली